सो ये व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो। सो गाइस फाइनली हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग सिटी का अपडेट आज ही आने वाला है और यहाँ पिक भी देख सकते होंगे भाई साहब। रोहित गेमिंग स्टूडियो ने भाई हमारा अपडेट पब्लिश कर दिया है। अब ये भाई कब आएगा, ये तो प्ले स्टोर के ऊपर डिफेंट है अभी। और यार फाइनली हमारा न्यू हेलीकॉप्टर भी ऐड हो चुका है। तो कल इस हेलीकॉप्टर को ऐड कर दिया गया था। हाँ, लेकिन यार कल तो आपको तो पता ही, मैंने एक वीडियो बना दी थी। तो आज भाई ये बता रहा हूँ, आज जब सुबह उठ के मैंने देखा तो भाई उन्होंने अपडेट पब्लिश कर दिया है। अब प्ले स्टोर के ऊपर डिपेंड है और काम जब पूरा होगा तो आज ही हमारा अपडेट आ जाएगा। हो सकता है कि आज के रात 12 बजे अपडेट आ जाए, मुझे तो लगता है। लेकिन सुबह में आ जाएगा तो और बहुत बढ़िया होगा, आपको मैं वीडियो बना के बता दूंगा इसलिए। तो यार आज का जो वीडियो है इसके बारे में होने वाला था। रुको यार, ख़त्म नहीं हुआ। लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना। लाइक सब्सक्राइब शेयर, ठीक है ना। लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना इस वीडियो को। शेयर के वाले में कुछ बोला नहीं है तो कर देना, ठीक है। ओके, कोई बात नहीं यार। सो यार आप लोग देख ही रहे होंगे हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग सिटी में हेलीकॉप्टर भी ऐड होगा और वही काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। अब भाई मेरे को तो बहुत अमेजिंग लगा। बाद में मुझे 2 पिक सेंड किए हैं रोहित गेमिंग स्टूडियो ने, आप देख ही सकते हो। काफ़ी मस्त लग रहा है हमारा जो न्यू हेलीकॉप्टर है। क्यों आपको नहीं लग रहा है? भाइयों, सिस्टम लग रहा है ना आपको? मुझे पता था आपको लग रहा है हेलीकॉप्टर। सो बाय बाय, सॉरी, सो बाय बाय टाटा, सी यू लेटर।